सप्टेम्बर महीना में मेघो मन मूकीने वरसे। बंगाल उपसागर और अरब सागर में वरसादी सीस्टम थशे सक्रिय। हवा निष्णात मलाल पटेली आगाही। 6-12 तारीखे राज्यना केटलाक भागोमां मध्यम वरसाद। 13 सप्टेम्बर बाद वरसादनी गति वधी शके छे। दक्षिण गुजरात अने दक्षिण सौराष्ट्रमां भारे वरसादनी आगाही। सूरत, वलसाड, नवसारी, तापी, जामनगर, दीव, गीर सोमनाथमां भारे वरसादनी आगाही। उत्तर अने मध्य गुजरातमां मध्यम वरसादनी आगाही। अमदावाद अने गांधीनगरमां पण सारा वरसादनी संभावना। राज्य में फरी चोमासु थयुं सक्रिय। आगामी 5 दिवस में सारो वरसाद रहेशे। 5 અને 6 સપ્ટેમ્બરે पवन साथ वरसाद रहेशे। 3 दिवस बाद दक्षिण गुजरात और सौराष्ट्र में भारे वरसाद रहेशे। मोरबी, अमरेली, भावनगर, जूनागढ़ में रहेशे वरसाद। अमदावाद, गांधीनगर, वडोदरा में सामान्य वरसाद रहेशे। बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर सक्रिय थयुं। बंगाल की खाड़ी में सर्जायेला लो प्रेशर कारण वरसादनी शक्यता। चंद्रयाननुं लॉन्चिंग अने लैंडिंग थई गयुं, परंतु राहुलियानुं 20 વર્ષથી નથી થયું લોન્ચિંગ કે લેન્ડિંગ। રાજસ્થાનના રામદેવરામાં રક્ષામંત્રી રાજનાથસિંહના કોંગ્રેસ પર પ્રહાર। મરાઠાના મતે લઈને મહારાષ્ટ્રના મુખ્યમંત્રી એકનાથ શિંદેની અધ્યક્ષતામાં બેઠક। શિંદેએ કહ્યું, રાજ્ય સરકાર મરાઠા સમાજની માંગને લઈને ગંભીર છે। કેબિનેટ બેઠકમાં પણ આ અંગે ચર્ચા થઈ છે। તામિલનાડુના સીએમ સ્ટાલિનના પુત્ર ઉદયનિધિ સ્ટાલિને સનાતન વિરોધી આપ્યું હતું નિવેદન। વિવાદ વકરતા ઉદયનિધિએ વિવાદમાં સફાઈ કહ્યું, જેમ કોંગ્રેસ મુક્ત ભારત એટલે કોંગ્રેસીઓની હત્યા નહીં, તેમ નરસંહાર માટે મારું નિવેદન નથી। ઉદયનિધિ સનાતન વિરોધી નિવેદન પર હજુ પણ કાયમ। સનાતન ધર્મને ડેન્ગ્યુ મલેરિયા સમાન, સનાતનને ખતમ કરવાની માંગ ઉઠાવતું રહીશ। ભાજપે કહ્યું, ઉદયનિધિનું નિવેદન નરસંહાર માટે ઉકસાવનારું। ઉદયનિધિના નિવેદન પર વરસ્યા ધીરેન્દ્ર શાસ્ત્રી, આદેશ ભગવાન રામનો છે, સનાતનીઓને ઠેસ પહોંચાડી છે, સૂર્ય રહેશે ત્યાં સુધી સનાતન રહેશે। ધીરેન્દ્ર શાસ્ત્રીએ સ્ટાલિનને રાક્ષસના વંશજ ગણાવ્યા, કહ્યું આવા જાનવરોને જવાબ ન આપવો જોઈએ, બાહ્યાત લોકોને જવાબ પણ ન આપવો જોઈએ। તમિલનાડુના સીએમ સ્ટાલિનના પુત્ર ઉદયનિધિના સનાતન વિરોધી નિવેદન સામે ભાજપનો વિરોધ। ભાજપ નેતા પ્રવેશ વર્માએ કહ્યું, દેશની છબી ખરાબ કરવાનો પ્રયાસ, 2024ની ચૂંટણી પહેલા હિન્દુને મુસ્લિમ બનાવવાનો પ્રયાસ। ભાજપના ઉદયનિધિ સ્ટાલિન પર આકરા પ્રહાર, સનાતન વિરોધીઓને અનુરાગ ઠાકુરનો આકરો જવાબ। અનુરાગ ઠાકુરે કહ્યું, સનાતન ખતમ કરવાવાળા અનેક ખાકમાં મળ્યા। રવિશંકર પ્રસાદે ઉદયનિધિ સ્ટાલિનના વિવાદી નિવેદન પર કર્યા પ્રહાર, ઇન્ડિયા ગઠબંધન સનાતન વિરોધી, રાહુલ ગાંધી મંદિરના દર્શનને વોટ માટે જાય છે, હિન્દુઓ માત્ર વોટ બેંક માટે ઉપયોગ। સ્ટાલિનના પુત્ર ઉદયનિધિના નિવેદન પર કોંગ્રેસની સ્પષ્ટતા, કોંગ્રેસના મહાસચિવ કેસી વેણુગોપાલે કહ્યું કે અમે સર્વધર્મ સંભાવમાં માનીએ છીએ, દરેક રાજકીય પક્ષી પોતાની વિચારધારા હોય છે અને એ તેમની આઝાદી છે। રાષ્ટ્રીય સ્વયંસેવક સંઘની અખિલ ભારતીય સમન્વય બેઠકનું થશે આયોજન, 14-16 સપ્ટેમ્બર પુણેમાં યોજાશે બેઠક। ન્યૂઝ એજન્સીના ઇન્ટરવ્યુમાં પીએમ મોદીએ કહ્યું, ભારત એક સમયે ભૂખ્યાનો દેશ ગણાતો, આજે બુદ્ધિશાળીઓનો દેશ, 2047 સુધીમાં ભારત વિકસિત દેશ હશે। કોંગ્રેસ ભારત જોડો યાત્રાની પહેલી એનિવર્સરી ઉજવશે, પાર્ટીએ કહ્યું 7 સપ્ટેમ્બર દેશના દરેક જિલ્લામાં એક યાત્રા કાઢવામાં આવશે। પૂર્વ કોંગ્રેસ અધ્યક્ષ સોનિયા ગાંધી હોસ્પિટલમાં દાખલ, શનિવારે રાતથી તાવ બાદ હવે હાલત સ્થિર, આ વર્ષના માર્ચ મહિનામાં પણ સ્વાસ્થ્ય બગડ્યું હતું। આવતીકાલે સીએમ નિવાસ સ્થાને પાર્લામેન્ટરી બોર્ડની બેઠક મળશે। બેઠકમાં મનપાના મેયર, સ્ટેન્ડિંગ કમિટીના ચેરમેન અને જિલ્લા પંચાયત પ્રમુખના નામ પર થશે ચર્ચા। ચંદ્રયાન 3ની લક્ષ્યથી પણ વધારે સારું પ્રદર્શન, હાલ ચંદ્રયાન 3નું પ્રજ્ઞાન રોવર સ્લીપ મોડ પર એક્ટિવ, વિક્રમ લેન્ડર ચંદ્રની સપાટી પર જમ્પ લગાવ્યો, વિક્રમ લેન્ડરે 40 સેમી ઊંચાઈ સુધી જમ્પ લગાવ્યો। ઇસરોના વૈજ્ઞાનિકોએ આદેશ પછી વિક્રમના એન્જિન ચાલુ થયા, વિક્રમના તમામ પાર્ટસ અને ઇન્સ્ટ્રુમેન્ટ યોગ્ય રીતે કાર્યરત, ચંદ્ર પર સૂર્યોદય સાથે જ પ્રજ્ઞાન રોવર સક્રિય થઈ જશે। આદિત્ય L1ની ભ્રમણકક્ષામાં ઇસરો દ્વારા સફળતાપૂર્વક પહેલો વધારો કરાયો, તેને બીજા ઓર્બિટમાં મૂકવામાં આવ્યું, મિશન હાલ યોગ્ય રીતે કામ કરી રહ્યું છે। ઉત્તર પ્રદેશ સરકારના મંત્રી ફસાયા વિવાદમાં, મંત્રી સતીશ શર્માનો શિવલિંગ પાસે હાથ ધોતો વિડીયો વાયરલ થયો, શિવલિંગની બાજુમાં અડધેણી અંદર હાથ ધોઈ રહ્યા હતા મંત્રી।
सीएम निवास स्थाने वड़तालना साधुओ साथे बैठक में राज्य शिक्षण मंत्री प्रफुल्ल पानसरिया हाजर रहा। बैठक में कोठारी विवेक सागर स्वामी हाजर रहा। वड़तालना संत वल्लभ दासजी स्वामी, सरदार मंदिर स्वामी महंतो संतो हाजर रहा। वड़ताल संप्रदाय सतों की वु एक बैठक, स्वामीनारायण सतो और वीएचपी वच्चे बैठक। अमदावाद शिवानंद आश्रम में बैठक आयोजन। सरकार ने स्वामीनारायण संप्रदाय सतों की बैठक बाद ऋषि भारती बापू निवेदन, सनातन पक्ष में निर्णय आवशे तो वधावाशे, निर्णय सनातन विरुद्ध आवशे तो विरोध थशे। ऋषि भारती बापूए वधु में कहू, सनातन सतो और भगवानों ने नीचा देखाड़वानो प्रयास, योग्य निर्णय आया बाद आगामी पगला लेवाशे। सरंगपुर विवाद मुद्दे बोटाद एमएलए उमेश मकवाणाए सीएम ने पत्र लिखो। उमेश मकवाणाए कहू, समिति बनाई आ विवाद उकेल आए ते जरूरी, सरकार हाई लेवल कमिटी बना विवाद की तपास करे। अखिल भारतीय संत समिति राष्ट्रीय अध्यक्ष निवेदन, गुजरात में जो घटनाओं घटी तना हूँ व्यथित छू। अविचलदास नौतम स्वामीए जवाबदारी में मुक्त करने व्यथित। सरंगपुर मंदिर में भीतचित्रों विवाद बाद वडोदरा वड़ताल धाबा मंदिरों में सुरक्षा वधाराई। कुंडलधाम स्वामीनारायण मंदिर में पुलिस चुस्त बंदोबस्त। हनुमानजी सौना वडील होवानु सरंगपुर विवाद ने लईने पूर्व नाणामंत्री वजूभाई निवेदन। हनुमानजी श्री रामना दास था, स्वामीनारायण संतोना गळे आ वात उतारी दो, बधा मळी विवाद निराकरण लावशे। साबरकांठा महामंडलेश्वर गौरांग शरण निवेदन, शास्त्री थी काम पूरु थाय तो वांधो नहीं, देशभरनो शास्त्र उठावता वार नहीं करे। स्वामीनारायण संप्रदाय तात्कालिक धोरणे माफी मांगी, विवादित पुस्तिकाओं की होळी करी गई। स्वामीनारायण संप्रदाय साधु द्वारा सनातन देवी देवताओं अपमान सामे रोष छे। दरमियान में जेतपुर किराड़ेश्वर महादेव मंदिर और खाकीवडी हनुमानजी मंदिर महंतों की आगेवानी में मामलतदार ने आ अंगे आवेदनपत्र अपाय। सरंगपुर विवाद मुद्दे वडोदरा गुरुकुल दर्शन स्वामी ने बफाट, चलम पीनारा पोता ने सनातन थी गणावे छे, अमे तो तिलकवाड़ा छे, स्वामीनारायण भगवान ज सर्वोपरि, अमने छंछड़वानु बंद करो। कथा दरमियान सीता लक्ष्मण निवेदन कर्या बाद भूज मंदिर अक्षर मुनि स्वामी नो खुलासो, वाल्मीकि रामायण अरण्यकांड आधार बात करी हती। तमारी सृष्टि विरुद्ध कृत्यों पर ग्रंथों लखाय तेवा कांड छे, दर्शन स्वामी बुद्धि प्रदर्शन करे छे, अधूरो गोड़ो छलकाय तेवो दर्शन, स्वामी विवादास्पद निवेदन बाद ऋषि भारती निवेदन। सरंगपुर भीतचित्र विवाद ने लईने महामंडलेश्वर ऋषि भारती बापूए आप बे दिवस अल्टिमेटम, बे दिवस में तख्ती हटावा अंगे निर्णय लेवा आप अल्टिमेटम। नाथ संप्रदाय सत विषय विवादास्पद टिप्पणी मुद्दों, सनातनी सतो आक्रमक, बालकनाथ बापूए कहू, स्वामीनारायण सत विवादास्पद टिप्पणी बदल माफी मांगी। आक्रमक बनेला बालकनाथ बापूए कहू, भविष्य में नाथ संप्रदाय विषय कोई टीका टिप्पणी करवी नहीं, स्वामीनारायण सत प्रवचन में अभद्र शब्दों उपयोग करो। सरंगपुर स्वामीनारायण सतों की बैठक ने लईने महामंडलेश्वर जगदेवदास बापू निवेदन, बे दिवस में मंदिर द्वारा निर्णय लेवानी बाहिंधरी अपाई, निर्णय नहीं आवे तो संतो निर्णय लेशे। किंग ऑफ सड़कपुर की सुरक्षा वधाराई, 54 फूटी प्रतिमा आगळ थ्री लेयर की सुरक्षा गोठवामां आवी, पहला वास पछी बेरिकेडिंग अने छेल्ले फरी वासो लेयर, आसपास बगीचा में पण पुलिस तैनात करावाई। सड़कपुर मंदिर में भीतचित्र पर काळो कलर लगाड़नार हर्षद गढ़वी सहित त्रण आरोपी जामीन मंजूर, बरवाड़ा कोर्टे आरोपी ने कर्या जामीन मंजूर। जलमुक्त थया बाद हर्षद गढ़वी आपी प्रतिक्रिया, भीतचित्र नहीं हटे तो अनशन पर उतरीश, जीव आपी देवा सुधीनी मारी तैयारी। विवादित भीतचित्रों दूर करने की मांग साथ सुरेन्द्रनगर कलेक्टर ने रजूआत, युवकोए कलेक्टर ने आवेदनपत्र आपी रजूआत की। गणेशसेना आज सरंगपुर विवाद ने लईने विरोध नहीं नोंधावे, राजपूत गणेशसेना बे दिवस बाद विरोध करने निर्णय कर। हनुमानजी आपने लीने साधु सतों में आक्रोश, आवतीकाले लीबड़ी साधु सतों की बैठक, आ बैठक में रणनीति नक्की कराशे, बैठक में तमाम तैयारी पूर्ण कर दी। भावनगर तड़ाजा में भगवान कृष्ण बेनर फाड़ा, बाड़कों ने हाथों बनाने बेनर फाड़ी राख्या आरोप, जन्माष्टमी अवसर ने लीने बेनर लगवाया था। अमदावाद शहर ने मळशे मोटी भेट, ग्यासमा जंगल सफारी, बायोडायवर्सिटी पार्क बनशे, 500 एकर में बनशे जंगल सफारी बायोडायवर्सिटी पार्क। वापी साम्राज्य एनएच 56 माटे जमीन संपादन विरोध, व्यारा टीचकपुरा अने पनियारी गामना लोको मारो, सरपंच अने उपसरपंच तापी कलेक्टर कचेरीए पहोंच्या।
सीएम भूपेन्द्र पटेले राजकोट एम्स की मुलाकात लीधी। सीएमए एम्स की कामगीरी की समीक्षा करी। टूंक समय में सघन सारवारना विभागों कार्यरत थशे। सीएम भूपेन्द्र पटेल हस्ते राजकोट में विविध विकास कार्यों लोकार्पण। सिविल हॉस्पिटल में कैथलेब साथ रमेश टीलाड़ा कार्यालय और मनपा सेंट्रल जोन की नवी 25 बसों सीएम हस्ते उद्घाटन। राजकोट सिविल दर्दियों साथ सीएमए करी मुलाकात। हृदय संबंधित रोग की सेवाओं टूंक समय में उपलब्ध थशे। खोडलधाम चेरमेन नरेश पटेल फार्म हाउस खाते मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेल पहुंचा। नरेश पटेल फार्म खाते बपोरन भोजन लीधु। सीएम भूपेन्द्र पटेले खोडलधाम चेरमेन नरेश पटेल धारासभ्य रमेश भाई टीलाड़ा सहित आगेवन उपस्थित रहा। पाटण नगरपालिका कांग्रेस सभ्य भरत भाटिया निवेदन रजूआत करवामां आवी। सरकारी गाड़ियों अंगत काम में उपयोग थतो होवानी रजूआत। चूंटायेला सभ्य सरकारी वाहनों उपयोग करे छे। अमदावाद व्यसन मुक्ति अभियान ड्रग्स अवेरनेस मिशन अभियान उद्घाटन समारोह राज्यकक्षाना मंत्री प्रफुल्ल पानसिया द्वारा उद्घाटन कराशे। सूरत में अशांत धारा कड़क अमल करावा रजूआत। रांदेरना अशांत धारा अमल न थतो होवानी रजूआत। मोटी संख्या में हिंदू संगठनों कलेक्टर कचेरी पहुंचा। अमदावाद में कॉमन यूनिवर्सिटी एक्ट नो विरोध। गुजरात यूनिवर्सिटी वाइस चांसलर की चेम्बर में विरोध। राज्य अध्यापक महामंडले नोंधाव्यो विरोध। सरकारी मंडली सभासदों माटे खुशीना समाचार। नफो करती मंडली 20% डिविडेंड वेची शकशी। अगाउ मंडली 15% डिविडेंड वेची शकती हती। 1.50 करोड़ थी वधु सभासदों ने मळशे लाभ। समग्र गुजरात सहित पाटण जिला परथी जाने के कुदरत रूठी होय ते प्रमाणे इनी स्थिति जोवा मळी रही छे। पाटण जिला नो अन्नदाता एक बाद एक कुदरती आफतरो सामनो करी रह्यो छे। लखतरना ओळख गामना सीम विस्तारमांथी पसार थती डीबन तथा तेमांथी नीकळती माइनोर केनालनी साफसफाई करी केनाल चालू करवा खेडूतोनी मांग। वडोदरानी मनपानी कार्यवाहीथी विवाद। होस्पिटल में पार्किंग फायर सेफ्टी होवा छतां नोटिस फटकाराई। 140 वधु खानगी होस्पिटलों ने पाठवी नोटिस। होस्पिटल पासे फायर सेफ्टी एनओसी होवानो उल्लेख थयो। पंजाब गैंगना सागरी तो नशीली दवाओं सेवन करता होवानो पुलिस की पूछपरछ में खुल्या बाद भरूच जिला पुलिस वडा द्वारा प्रिस्क्रिप्शन वगर दवा मिश्रण करता मेडिकल सामे कार्यवाही करवाना आदेश अपाया। राजकोट में आवतीकालथी जन्माष्टमी लोकमेला प्रारंभ। रेसकोर्स ग्राउंड में लोकमेला मानव वहरामणू मळशे। नानी मोटी 44 राइड्स आकर्षण केन्द्र बनशे। जन्माष्टमी लोकमेला में 4 करोड़ वीमो पण उतारायो जेमां 2 एसीपी 6 पीआई 37 पीएसआई पोलीस बंदोबस्त में तैनात रहेशे। पवित्र श्रावण मास नो त्रीजो सोमवार वहेली सवारथी शिवालयो गुंजा। हर हर महादेव ना नाथथी ओंकारेश्वर महादेव नो करायो विशेष शणगार। शिवजी ने भक्तों काळा तल फ्रूट चोखा सहित कर्या अर्पण। अमदावाद ग्रामना विरामगाम मांडल नळाकांट पंथक में वरसाद खेंचाता खेडूतो चिंतित बन्या। खेडूतो सिंचाईना पाणीनी उग्र मांग करी। वरसादनी घटने लईने पाक सुकवानी भीती। राजकोटना धोराजी में भूगर्भ गटरनी चेम्बर उभराई। भूगर्भ गटरनी चेम्बरमांथी दूषित पाणी मुख्य मार्ग पर फरी वळ्युं। वाहन चालको तथा राहदारी उतराहीमां। गुजरात यूनिवर्सिटी उत्तरवय कांडने लईने मोटा समाचार। एजेंट अने विद्यार्थीओ वच्चेनी व्हाट्सअप चेट वायरल थई। गुजरात यूनिवर्सिटीना कोईपण कोर्समां पास करावानो दावो। सूरतमां 7 वर्षनो बाळक सिक्को गळे गयो। 2 दिवस बाद बाळकने उल्टी थता जाण थई। बाळकने सिविल हॉस्पिटलमां रेफर करायो। माता पिता माटे चेतवणीरूप किस्सो। सूरतना योगी चौक लिफ्टमां खुटकाता महिला फसाई। लिफ्टमां फसायेली महिलानुं रेस्क्यू करायो। नवसारीना चीमला खामे दीपड़ो दिखायो। रात्रि समय दीपड़ो लटार मारतो केमेरामां कैद थयो। दीपड़ाना आटा फिरा वत्ता स्थानिकोमां भई पांजરૂ ગોઠવી दीपड़ाने पकड़वानी तजवीज हाथ धराई। અરવલ્લીમાં દીપડાની દહેશત યથાવત। મોડાસાના ભટકોટા ગામે દીપડો દેખાતા લોકો મર્ડર ગામના મંદિર નજીક દીપડો દેખાયો। ગામના લોકો વન વિભાગને જાણ કરી। અત્યાર સુધીના સૌથી મોટા કૌભાંડનો પર્દાફાશ થયો સુરતમાં તો ડુપ્લિકેટ આધાર કાર્ડ પાન કાર્ડ ઝડપાયા। ડુપ્લિકેટ પરથડી સઠ્ઠી અને ચૂંટણી કાર્ડ પણ ઝડપાયા।